ये कॉपर, इनका रेट थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट रहता है, अलग अलग रहता है। 1700, 1600 ये सब पेयर का भी इसके अंदर माल हमारे पास अवेलेबल। पिंचेस, जेब्रा पिंचेस। अच्छा, जेब्रा पिंचेस। हाँ, ये 400 रुपए जोड़ा। और अभी अभी आपने देखा होगा कि हम ये कस्टमर को भी जो है दे रहे हैं। अच्छा, हमारे पास कॉकटेल देख सकते हैं जो काफी खूबसूरत रहते हैं हमारे पास। ये पाइनएप्पल कौन सा है, ग्रीन चिक कौन सा है? ये देखिए, ये ग्रीन चिक कनूर है, ये वाला। हाँ। ये इसका में उसके बच्चे भी है जो हैंड ट्रेनिंग के लिए यूज करते हैं। अच्छा, सब्जा, ये इसी के पत्ती है। हाँ, ये हैंड ट्रेनिंग। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। सो गाइस, आज मैं आया हूँ लकड़गंज बर्ड मार्केट। जी हाँ दोस्तों, आपके बहुत सारे कमेंट्स रहते हैं कि भैया बर्ड मार्केट का वीडियो बनाओ, बर्ड मार्केट का वीडियो बनाओ। तो आपके लिए मैंने लाया हूँ दोस्तों आज ये बर्ड मार्केट का वीडियो। तो अभी ये मैं चलता हूँ और आगे आपको दिखाता हूँ, बर्ड मार्केट एक्सप्लोर करता हूँ। तो चलो बने रहो दोस्तों वीडियो में, एंड चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलो चलते हैं। और आज क्या क्या प्राइस के बर्ड है यहाँ पे, कौन से बर्ड है, ये सब अपन यहाँ पे जानेंगे। यही अपने ये देखो कौन से है भैया यहाँ पे बर्ड। अफ्रीकन वाले है, रिंग नॉन रिंग। अच्छा, रिंग वाले कौन से हैं? ये दो ग्रीन। अच्छा, ये वाले, ये ग्रीन वाले है दोस्तों। ये देखो क्या पेयर आता है इसका? 2000 रुपये पेयर है। अच्छा, ये 1500 रुपये पेयर है। ये देखो। तो संडे मार्केट आओ यहाँ पे लकड़गंज में, यहाँ पे आपको भैया मिल जाएंगे। ये देखो, ये लव बर्ड है ना। अच्छा, ये क्या प्राइस आते हैं? 400 रुपये पेयर। इसमें हेलीकॉप्टर भी आते हैं ना जिसके पंख। अच्छा, ये वाला है। अच्छा, ये वाला है दोस्तों। ये देखो, ये थोड़ा महंगा जाता है ना ये वाला। 3000 रुपये पेयर। और ये अच्छा, ये कौन से है? हॉलैंड। अच्छा, शो वाले। अच्छा, ये बड़ी साइज में बड़ी रहती है। और ये कनू। अच्छा, और ये कोकाटेल है। कोकाटेल भी है भैया के पास। ये देखो, आप हर संडे को रहते हैं यहाँ पे। और अपना कहाँ पे लोकेशन? मानेवाड़ा चौक। तो देखो फिश है। ये देखो भैया, क्या क्या प्राइस में आते हैं, कौन से फिशेस हैं? ये बेल्टेल है, हाँ, ये 100 रुपीज आता है। अच्छा, ये फुल में OHN बोलते हैं इसको। अच्छा, ये 150 में आता है। अच्छा, ये भी 1 पीस स्टॉक खत्म हो गया। अच्छा, ये सेम ही है क्या पूरे? हाँ, ये पूरे बेल्टेल है, ये फीमेल है बस। ये 50 रुपीज की है। हाँ, भैया अपना लोकेशन नागपुर में? हाँ, नागपुर में काटो। अच्छा, तो आप हर संडे यहाँ पे आते हो? हाँ, हाँ। हर संडे आते हो ना। तो यहाँ पे आ जाओ दोस्तों आप, यहाँ को भैया आपको यहाँ पे मिल जाएंगे बर्ड मार्केट में। तो चलो चलते हैं अभी आगे। तो यहाँ पे भी है, ये देखो लव बर्ड। तो अभी और चलते हैं आगे और मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पे और कौन से बर्ड है। छोटे छोटे इसमें अपने गाड़ियों के ऊपर बैठे रहते हैं दोस्तों। ये देखो कौन से है भैया ये कोकाटेल? ये अल्बिनो फॉन। अच्छा, और ये बजरी बजरी है ना। अच्छा, ये क्या प्राइस है? ये 150 रुपए पर पीस। 150 रुपये पर पीस पर पीस, 150 रुपये। अच्छा, आप दे रहे हो। ये देखो दोस्तों। और ये कोकाटेल का क्या? 1200 रुपए पीस। 1200 रुपये। हर संडे आते हो भैया आप यहाँ पे? हाँ, अच्छा, हर संडे आते हैं ये भैया यहाँ पे, इनसे खरीद लेना। ये देखो क्वालिटी बहुत अच्छी है दोस्तों कोकाटेल की। और साइज भी बहुत ही बढ़िया है, फ्रेश है ये एकदम। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे बजरी भी है। कौन सी बजरी? ये अलग अलग है क्या दोनों? अच्छा, सिर्फ कलर डिफरेंट है। अच्छा, ये देखो कैसे रुपये पेयर है ये? 600 रुपये पेयर। ये भी दोनों से। तो हर संडे आते हो भैया? तो क्या नंबर रहेगा अपना? 8262953049। ओके। और किसी को ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो मिल जाएगा। मिल जाएगा, थोड़ा कम रेट लगाओ। हाँ, कम ज़्यादा हो जाएगा उसके अंदर। क्वांटिटी मिलेगा तो ज़्यादा। हाँ, क्वांटिटी देंगे तो ज़्यादा कम रेट लगेगा। ठीक है। ये देखो यहाँ पे भी सेम ही है ना भैया? वो अलग है। अच्छा, ये कौन से है? ये व्हाइट में है, ग्रीन में मेल है, व्हाइट में फीमेल है। अच्छा, 30 रुपये जोड़ा है। और ये जावा है। ये जावा है। ये 1400 रुपये। और अपने वहाँ एक्टिवेशन से लेके कॉकटेल, कलर। हाँ, कनूर, क्रिम्सन बेली पूरा मिल जाएगा। अच्छा, अपना लोकेशन क्या है? हाँ, कांजो चौक बिना के मंगलवारी। अच्छा, और कोई फोन करता है तो उसको इसका आपके रेफरेंस पे फोन करेगा तो उसको डिस्काउंट मिलेगी। अच्छा, क्या नंबर रहेगा आप भैया? 7620012194। अच्छा,
बर्ड कोई भी मिल जाएगा आपको? वो भी मिल जाएगा, अफ्रीकन ग्रे होना वो भी मिल जाएगा। अच्छा ठीक है। ये देखो यहाँ पे भी पटल है और कनूर है। कनूर भी है? 3000 रुपये अच्छा 3000 रुपये सस्ता दे रहे हैं। बहुत ही सस्ता दे रहे हैं। मार्केट के हिसाब से देना पड़ता है। हाँ हाँ बिल्कुल। और ये हाँ, और कोकाटेल का क्या रेट है? मोबाइल 2500। 2500 रुपये, वो भी सस्ते में ही दे रहे हैं अभी। तो चलो चलते हैं अभी और आगे। ये देखो एकदम फ्रेश है यहाँ पे बजरी। क्या रेट है? 600 रुपये पेयर। ऊपर वाला ले लीजिए भाव। अच्छा ये हैंडटेम है? ये देखो दोस्तों ये हैंडटेम है। इसका क्या है? ये 600 रुपये सिंगल? अच्छा काफी जबरदस्त। तो दोस्तों अभी मिलेंगे अपन अपने एस भाई से और उनसे बात करते हैं उनके पास आज क्या क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे चिप्स है, तो किसके है ये भी अपन जानेंगे अपने यश भाई से। और देखो यहाँ पे आप तो यश भाई कैसे हो? ठीक है भाई साहब। और आज क्या क्या है? आज अपने पास में अफ्रीकन लवबर्ड्स है पूरे ब्रीडिंग पेयर। अच्छा उसके बाद में जावा है, अच्छा कनूर है। बिल्कुल। हाँ इतने पीस है अभी। अच्छा, और ये ऊपर अकेला वो सिंगल पीस पड़े हुआ है अभी। वो काय का है? वो अफ्रीकन लवबर्ड्स में है, फीमेल है वाली। अच्छा फीमेल है। हाँ। और ये कनूर है यहाँ पे। अच्छा अभी और ये जावा है देखो। तो एक एक करके इनका प्राइस बताओ, इनके बारे में बताओ अपने सब्सक्राइबर को थोड़ा सा। अफ्रीकन जो लवबर्ड पूरे रिंग वाले हैं, अच्छा हाँ। ये 2000 रुपये पेयर जाएंगे। 2000 रुपये। हाँ उसके बाद में उसके बच्चे भी है जो हैंड ट्रेनिंग के लिए यूज करते हैं अच्छा, सब ये इसी के पत्ती है। हाँ, ये हैंड टेन के लिए। तो बच्चे देखो। अच्छा ये हैंड टेम कर सकते हैं? हाँ हैंड टेम के लिए पूरे के पूरे। अच्छा अच्छा अच्छा। ये देखो। और जावा क्या रेट है? जावा अभी 1000 रुपये रेट चालू है जावा का। 1000 रुपये। हाँ पेयर। हाँ हाँ। कनूर वाला जो 10 वाला है ये 3500 रुपए और ये सिंगल जो है ये 1500 रुपए। अच्छा 1500 रुपये। हाँ और वो सिंगल वाला सिर्फ अपने को 600 में निकाला, सिंगल पीस पड़ा है इसके लिए। 600 में देना है। हाँ और वैसे भी अपने पास रेट कम ही रहता हाँ है। रेट कम Wholesale रहता ही rate नहीं, है। पूरे अपन कैसे घर के माल उठाते घर में जाके, तो इसके लिए रेट का डिफरेंस आता थोड़ा सा। और अपने पास और क्या क्या है? पिंजरे ये देखो है, दोस्तों, पिंजरे भी उसके है। बाद में पिंजरा भी अपने पास में एकदम होलसेल रेट में 450 550 और एक बड़ा वाला आता है ये जो 550। हाँ ये 550, ये 450 और एक बड़ा वाला जो आता है ये वाला हाँ, ये 800 रुपए में। सिर्फ 800 रुपये। हाँ, और ये 350 रुपए। 350 में। हाँ। यहाँ पे दो पेयर आराम से रहते हैं। आ रहा नहीं, एक पेयर के लिए एक ठीक है पेयर, ये वाला। है ना? हाँ एक पेयर के लिए उसके बाद में रहते हैं। फूड है बहुत सारे, अच्छा, ये देखो। हैंड फीडिंग के लिए है, ये हार्नेस है। अच्छा हाँ बहुत सारा आइटम है अपने पास में, दुकान पे तो बहुत है। और अच्छा। और भैया की शॉप भी है वहाँ हाँ। पे पिजन्स की सारी पिजन्स की एसेसरीज है पूरी की पूरी। A to Z सब कुछ। हाँ, और पूरा सामान मिल जाएगा। ऑल इंडिया डिलीवरी भी हो जाएगी। डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया है, जिसको कैश ऑन डिलीवरी, हाँ। कुछ कुछ प्रोडक्ट में अपन कैश ऑन डिलीवरी देते, कुछ प्रोडक्ट में नहीं रहती कैश ऑन डिलीवरी। तो बर्ड डिलीवरी नहीं होंगे? सिर्फ बर्ड्स नहीं, लाइव एनिमल कुछ भी डिलीवर नहीं होते। प्रोडक्ट कोई भी हो जाएगा? प्रोडक्ट कुछ भी हो जाएगा। अपना नंबर क्या रहने वाला है? 7588508995। ओके। और सोशल मीडिया? सोशल मीडिया पिजन पैराडाइज के नाम से जो है यूट्यूब चैनल है। अच्छा थैंक यू भैया। ओके भैया थैंक यू। तो ये भी देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे भी 2 पेयर है बजी। और ये अफ्रीकन भी है 5 है यहाँ पे। ये देखो तो आओ यहाँ पे संडे मार्केट दोस्तों, आपको एक से एक बढ़कर कम दामों में यहाँ पे मिलता है। हर कोई जो भी आपको चाहिए। देखो कोकाटेल भी है, ये देखो बहुत ही कम दामों में आपको यहाँ पे मिल जाएंगे संडे मार्केट। और सब भाई यहाँ पे रहते हैं। ये देखो तो चलो और चलते हैं आगे। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे कैट के किटन्स है यहाँ पे। ये देखो कौन से कैट है? पर्शियन है। अच्छा और कितने दिन के ये 35 दिन के निकाल लो थोड़ा। ये देखो 35 दिन के है दोस्तों ये। और ये संडे मार्केट में आज आए हैं यहाँ पे। तो क्या बोल रहे हो उसके? मांगेगा भैया जिसको मांगना है। आपने क्या प्राइस रखे हो? 7000 7,000 रखे हैं। ये देखो 2 के 10,000। अच्छा 2 के 10,000। ये देखो संडे मार्केट में आओ दोस्तों, यहाँ पे कैट वगैरह आपको सब कुछ मिल जाएंगे। ये देखो आगे देखेंगे तो क्या डॉग भी है। तो आओ दोस्तों यहाँ पे। तो दोस्तों थोड़ा आगे आया मैं, यहाँ पे और बर्ड दिखे। ये देखो बहुत ही प्यारे प्यारे कलर है यहाँ पे। तो कौन से है भैया ये?
ये बजरी है, नॉर्मल बजरी। बजरी नॉर्मल बजरी। लोटिनो है और अपना अल्बिनो है। अच्छा, लुटिनो कौन सा है और ये येलो वाला लोटिनो है, व्हाइट वाला अल्बिनो है। अच्छा, व्हाइट वाला ये देखो, इसका क्या प्राइस रखते हो? 600 रुपए पेयर है वो। 600 रुपए पेयर। अगर भैया किसी को ज्यादा क्वांटिटी में चाहिए, समझो 20 पेयर 25 पेयर, मिल तो क्या जाएंगे। रेट? अच्छा, तो कम हो जाएगा ना? हाँ, कम हो जाएंगे। अच्छा, कम हो जाएगा। ये देखो दोस्तों, संडे मार्केट में आओ, यहाँ पे आपको एक से एक बढ़कर यहाँ पे बर्ड आपको मिल जाएंगे। और ये ऊपर ये कौन से हैं? ये अपना बंगाली फिंच है और नॉर्मल फिंच है, अच्छा, नॉर्मल जेब्रा फिंच है। और अच्छा, जेब्रा फिंच। ये क्या प्राइस है? ये 450 रुपए 400 रुपए पेयर है। 450 400 रुपए। टेम ये बर्ड्स, इसका फुल साइज यही हो गया? हाँ फुल साइज हो है, एडल्ट है। अच्छा, एडल्ट है ये। टेम बर्ड्स वगैरह मिल जाते हैं अपने पास, टेम बर्ड्स वगैरह है। अच्छा, टेम भी हो जाए अपने पास रहते हाँ, हैं। कॉकटेल वगैरह बजित मिल जाएंगे। हाँ। और लाइफ कौन से बर्ड रहते हैं अपने पास? सभी है, कॉकटेल है, कनूर है, टेम में सभी मिल जाएंगे। कहाँ पे है अपना सेटअप? 70 जरा में सक्करदरा में। लाइफ ऑफ शॉप बर्ड्स है? करके पेज है इंस्टाग्राम पे, हाँ हाँ हाँ। उसमें मिल जाएगा। और अगर किसी को डीएनए वगैरह चाहिए तो वो भी हाँ, मिल जाएगा? डीएनए मिल जाएगा। कॉकटेल का डीएनए के साथ ही था, जो मेरे पास टेम बर्ड्स रहते हैं उनका डीएनए के साथ ही देता हूँ। अच्छा अच्छा। तो इनका नहीं आता डीएनए। अच्छा, इनका नहीं होता है ना? ये तो तो अपना क्या नंबर रहने वाला है? 8625 88 अच्छा अच्छा, ठीक है भैया, थैंक यू। आपको आगे लेके चलता हूँ। यहाँ पे केजेस वगैरह है बड़े बड़े, तो वो भी दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखो, यहाँ पे बड़े बड़े केजेस है, बहुत ही बड़ा ये केजेस है। अगर आपको डॉग वगैरह के लिए चाहिए ना दोस्तों, तो ये एकदम बेस्ट है केज। और ये देखो, अगर छोटे भी आपको केजेस चाहिए, जैसे एक पेयर आपने बर्ड ले लिया, तो ये देखो, ये छोटा भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और जैसे एक एक पेयर रख सकते हो आप। और बर्ड मार्केट आए हो तो घर ले जाने के लिए भी इनके पास छोटे छोटे केजेस है, वो भी ले जा सकते हो। ये देखो, यानी कि छोटे से छोटा लेके कितने भी बड़ा आप यहाँ से केज ले लो, सब मिल जाएगी यहाँ पे। ये देखो, कोकाटेल वगैरह सब है और एकदम होलसेल रेट में आपको मिलने वाला है यहाँ पे। बताओ, ये कौन से केज और क्या क्या प्राइस के हैं? अपना 15 इंची से लेके 5 फुट तक के केज मिल जाएंगे। अच्छा, ये कि 5 फीट वाला है क्या? ये 3 फीट वाला है, 3 फीट वाला है। क्या प्राइस है वो? 2800 रुपए। 2800 रुपए, बहुत सस्ता है दोस्तों यहाँ पे। और ये भी केजेस है, एक फूट 15 इंची 18 इंची 24 इंची सब होलसेल में मिल जाएंगा। और चिल्लर भी है, होलसेल भी है, दोनों काम है। और ये कोकाटेल का क्या प्राइस है? 2000 रुपए पेयर। 2000 रुपए पेयर। तो ये शॉप में दोस्तों आपको बहुत ही चीप प्राइस में मिल जाएगा। ये देखो, ये कोकाटेल है, ये कोकाटेल मिल जाएगी आपको यहाँ पे। और ये सामने आया तो यहाँ पे अच्छा, दाना वगैरह सब होलसेल में यहाँ पे मिलता है। अच्छा, ये बजरी है ना? और नीचे कनूर है, नीचे कनूर है, यहाँ पे अफ्रीकन लवबर्ड है। ये देखो, और बहुत सारे इनके पास बर्ड एनी टाइम अवेलेबल रहते हैं। ब्रीडिंग बॉक्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे एक्सेसरीज आपको मिल जाएगी। ये देखो, और सारा फूड वगैरह इनके पास रहता है बर्ड का। ये देखो, जो भी आपको चाहिए। तो आगे थोड़ा चलते हैं और देखते हैं। ये देखो, यहाँ पे कनूर है। और ये पूरा फूड है यहाँ पे। तो चलो दोस्तों, चलते हैं आगे। ये देखो, यहाँ पे आपको बर्ड के लिए ब्रीडिंग बॉक्स जो हंडी है ये यहाँ पे मिल जाती है एकदम। ये जैसे बड़ी है ना, तो एकदम साइज से भी आपको मिल जाएंगे। जो साइज के आपको चाहिए वो साइज के आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये देखो, पर इनका रेट थोड़ा डिफरेंट रहता है, अलग अलग रहता है। और अभी भैया ने यहाँ पे लकड़ी वकड़ी का भी, ये देखो, लकड़ी वकड़ी भी लगा दी है। भैया क्या क्या प्राइस के है ये? 50 का है, 60 का है। अच्छा अच्छा, 50 का है। ये 50 का है। ये 50 का है। इसके नीचे वाला 60 रुपए वाला है, ये 70 रुपए वाला हाँ है। हाँ, ये क्यों लगाया है अभी? ये मटके के अंदर जाने के लिए। अच्छा, यानी कि बर्ड यहाँ पे हाँ, बैठ के सीधा अंदर है ना? अच्छा, ये बहुत ही बढ़िया लग रहा है दोस्तों, वो देखने में भी। और जब आपको आप ब्रीडिंग अपने बॉक्स में ये हंडी लगाओगे तो वो देखने में भी थोड़ा अच्छा लगेगा। हाँ, अलग अगर आप look पेंट आएगा। वगैरह करते हो तो है ना, तो अलग लुक आएगा थोड़ा सा।
और इनके अलावा भैया अपने पास और कौन से बर्ड वगैरह रहते हैं? कॉकटेल है, बजरी है, अच्छा कनूर है। हाँ हाँ। तो अभी यहाँ पे है? नहीं, अभी यहाँ पे और अच्छा, अभी यानी कि हो गए हैं, खत्म हाँ, हो गए सेल हो हैं। और वो सिर्फ है? हाँ। अच्छा, ये 2 पेयर है सिर्फ कोकाटेल के, ये देख सकते हो यहाँ पे। तो भैया आपने सेटअप कहाँ पे? नरसाड़ा में नरसाड़ा में। क्या नाम से? अमित शास्त्रकार। अमीश शास्त्रकार। शास्त्रकर। अच्छा, क्या नंबर रहने वाला आपका? 7741870171। अच्छा, सारे बर्ड वगैरह मिल जाएंगे, पूरी एक्सेसरीज वगैरह सब मिल जाएगा, है ना? बना के भी मिल जाएंगे आपको, केजी में बनवा। अच्छा, बना के मिल जाएगा कस्टमर के हिसाब से? हाँ, जो अच्छा। आप जैसे बोलेंगे वो हिसाब से अपने पिंजरा हाँ दिला हाँ हाँ, ओके, थैंक यू। और आगे चलते हैं, ये देखो यहाँ पे भी पूरी एक्सेसरीज मिल जाएगी, ये देखो पूरी एक्सेसरीज मिल जाएगी। और श्रेयस भाई अभी है नहीं, श्रेयस भाई गए हैं बाहर। ये देखो सारा फूड वूड यहाँ पे है, श्रेयस भाई के पापा है यहाँ पे भी। ये देखो पूरा फूड है इनके पास और होलसेल में मिलता है पूरा। ये देखो और इनकी शॉप भी है। अंकल शॉप कहाँ पे अपनी? जूनी मंगलवारी। हाँ, जूनी मंगलवारी में श्रेयस बर्ड हाउस के नाम से है ना? हाँ हाँ, पूरी एक्सेसरीज मिल जाती है ना अपने पास? पूरा। अच्छा, ये देखो ऐसे झूले वूले सब मिल जाते हैं। क्या रुपए से एक्सेसरीज स्टार्ट होती है अपने पास? अपने पास 50 रुपए से तो 250 रुपए तक पूरा झूले उले ये अच्छा, अलग अलग किस्म के मिल जाएंगे। हाँ हाँ हाँ, सब अलग अलग। बर्ड हाउस करके इनका इंस्टाग्राम पे पेज भी है, तो आप फॉलो कर सकते हो, आपको जो भी चाहिए मंगा सकते हो। चलो अभी दिखाते हैं आगे। ये देखो जावा है, कनूर है यहाँ पे, ये लवबर्ड है यहाँ पे, 100 रुपये पेयर आते हैं ये। ये कोकाटेल है। तो और चलते हैं दोस्तों आगे। तो दोस्तों अभी आया हूँ मैं अपने भैया के पास और यहाँ पे इनका सेटअप दिखाते हैं। इनका सेटअप कुछ ऐसा रहने वाला है, ये देखो। बिल्कुल आया मैं इसके निसार, ठीक है, लकड़गंज बाजार से। मैं बोलना चाह रहा हूँ गाइस आपको कि हमारे पास ये जावा स्पैरो, जिसको एक्जिवेटिक बर्ड बोलते हैं, एक्जिवेटिक बर्ड, हाँ। ठीक है, ये पूरी तरह से खुला माल है। इसके ऊपर किसी किस्म का कोई बैन प्रतिबंध नहीं है, ठीक है। एक्जिवेटिक बर्ड है ये, ठीक है। तो ये जावा है, ये आपको 1200 रुपए पेयर है। 1200 रुपये पेयर। तो मैं इनमें 2 कलर देख रहा हूँ। हाँ, ये दोनों कलर है इसके अंदर। एक तीसरा कलर और आता है हाँ। जो ग्रे होता है, जिसको ग्रे। ब्लैक कलर भी बोल सकते हैं, ठीक है। हाँ, और ये अफ्रीकन लवबर्ड, अफ्रीकन ये 2000 रुपए पेयर वाला है। भी हमारे पास महंगा है करके, हाँ। नहीं तो 1800, 1700, 1600 ये सब पेयर का भी इसके अंदर माल हमारे पास अवेलेबल रहता है। मगर अभी प्रेजेंट में 2000 रुपए पेयर का अवेलेबल है, ठीक है। और ये पिंचेस, जेब्रा पिंचेस, अच्छा जेब्रा भी। हाँ, ये 400 रुपए जोड़ा। 400 रुपये। हाँ, और उसके बाद ये आप बजरी देख सकते हैं हमारे पास, काफी खूबसूरत बजरी है, खेलती हुई, खिलाते हुई। हाँ, और अभी अभी आपने देखा होगा कि हम ये कस्टमर को भी जो है दे रहे हैं। अच्छा, ये देखिए, ये कस्टमर भी हमारे पास बिल्कुल लगे हुए रहते हैं। और अभी हमें इनको अगर लाता है तो अपना पिंजरा साथ में लाना पड़ता है? नहीं भी लाए तो हमारे गन सुविधा रहती है, थैली में हम दे सकते हैं, ठीक है। और हमारे गन पार्सल केज भी रहता है, अवेलेबल रहता है, डोंट वरी। उसके एक्स्ट्रा लगेंगे? हाँ, वो उसका पॉइंट एक्स्ट्रा है, ऐसा है। यहाँ पे ऐसा गेट 1 बाय 1 फ्री वाला कोई काम नहीं है, ठीक है। हाँ, ये 400 रुपए जोड़ा। अच्छा, ये 400। हाँ, और उसके बाद आप हमारे पास इसमें हेली ये 400 नहीं, सॉरी, ये 501 पेयर है। 500। हाँ, 501 पेयर। हेलीकॉप्टर बजरी भी आती है, जम्मू भी आती है, हॉलैंड भी आता है, मगर हर किसी का प्राइस अलग अलग होता है, ठीक है। और ये आप हमारे पास कॉकटेल देख सकते हैं, जो काफी खूबसूरत रहते हैं हमारे पास। हम इसको हाथ पे भी बिठाते हैं, ये देखो है, ये काफी प्यारे कॉकटेल है, ठीक है। ये आपको मिलेगा 2000 रुपए जोड़ा। 2000 रुपये। हाँ, इसके अंदर अपने पास पाइनएप्पल कनूर है और एक ग्रीन चिक कनूर है, ये आपको मिलेगा 3000 रुपए जोड़ा। अच्छा, तो ये पाइनएप्पल कौन सा है, ग्रीन चिक कौन सा है? ये देखिए, ये ग्रीन चिक कनूर है, ये वाला? हाँ, ये ग्रीन, और ये पाइनएप्पल कनूर। अच्छा, ये पाइनएप्पल का हाँ ग्रीन चिक। हाँ, ये 3000 रुपए जोड़ा मिलेगा, ठीक है। और हमारे पास ये पिजन्स वगैरह भी मिल सकते हैं, कबूतर। ये उड़ने वाले हैं? नहीं, खेल कबूतर है, आप घर में पाल सकते हैं, हाँ। ठीक है। और इसके अलावा अगर आपको हमारे पास से अगर कैट होना, बिल्ली होना, वो भी मिल जाएंगी, डॉग होना, वो भी मिल जाएंगे। और हाल पेट सबके पास हाँ, बिल्कुल। और केजेस भी अवेलेबल रहते हैं, बट अभी खत्म हो चुके हैं केजेस, ठीक है। और आपको हमारा
हमेशा माल चाहिए तो हमेशा भी मिलता है, हमारा दुकान भी है, ठीक है। और आपको हमेशा माल चाहिए तो आप हमारा कांटेक्ट नंबर ले सकते हैं 776823 ये हमारा कांटेक्ट नंबर है। और लकड़गंज बाजार में आप कहाँ पे बैठते हो? लकड़गंज बाजार में ये न्यूरो हॉस्पिटल के पास प्लस नागपुर। और अगर कोई बाहर से आता है तो वो पहले टेलीफोन एक्शन आए, टेलीफोन एक्शन आके अगर लकड़गंज बाजार पूछेगा, जलाराम मंदिर पूछेगा, जलाराम मंदिर से उसको बाजार खुद ही दिख जाएगा, वो जलाराम मंदिर, ठीक है। सीधा आना पड़ता हाँ जलाराम है। मंदिर, यहीं पे कॉर्नर में बैठ जाते हाँ ऐसा है। ठीक है। तो ठीक है, थैंक यू गाइस। आपको हमारा इंटरव्यू कैसा लगा? हमें जब अच्छा लगेगा तब आप बाजार में आएंगे और बोलेंगे कि हमने आपका इंटरव्यू देख के आपके पास परचेस लेने आए हैं, ऐसा है। सब्सक्राइबर को क्या बोलना चाहोगे? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। लाइक